दोस्तों, आपका फ़ैन यदि स्लो चले तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर का कैपेसिटर या कंडेंसर को क्या है नीचे उतार लेना है। जैसा कि मैंने अपने हाथ में नीचे उतार लिया है, ये देखिए मेरे पास है। और इसको चेक करने के लिए सिंपल है, क्या करना है, इसको पावर सप्लाई से हमें कनेक्ट करना है। 1 सेकेंड के लिए हम इसको क्या करेंगे, चार्ज करेंगे। ये देखिए जैसे मैंने इसको क्या किया, पावर सप्लाई में दिया और ऑन किया और इसको ऑफ कर लिया। और इसको चेक करने का सिंपल तरीका है, इन दोनों वायर को स्पार्क करेंगे। यदि आपका यह वायर स्पार्क होता है तो इसका मतलब है यह कंडेंसर आपका बिल्कुल सही है। इसके बाद आप क्या करें, फ़ैन का जो है